पीर से जुमा के दौरान मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, मरी, गलियात, चित्राल, धीर, कालाम, मालम जब्बा, नारान कागान, गिलगित, हुंजा और स्कर्दू में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश की तवक्को, जबकि मंगल की रात और बुध के रोज तेज और मौसलाधार बारिश की भी पेशगोई। ज़ियारत और गिरदोनवा में पीर से जुमा के दौरान मौसम खुश्क और गर्म रहने की तवक्को।